सो हेलो गाइस, दिस इज़ सेबी नागपाल। वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। होप करता हूँ आप मेरी तरह बहुत अच्छे होंगे, बहुत बढ़िया होंगे। आज का दिन है थर्सडे का दिन। आज बहुत स्पेशल डे है क्योंकि आज हम जा रहे हैं अपना रोड का वायरलेस माइक्रोफोन लेने, जो मैंने ऑर्डर किया था फ्यूचर फॉरवर्ड लाजपत नगर में। तो वो आ गया है, तो उनका फ़ोन आ गया था कि आप आके पिकअप कर लीजिए। तो मैं वहीं जा रहा हूँ, ऑन द वे ही हूँ, ऑन द वे हूँ। और अभी टाइम हो रहा है 11 बज चुके हैं अभी, और मोस्ट प्रोबेबली हम 12 बजे तक वहाँ पहुँच जाएंगे वहाँ पे। और उसके बाद सो हेलो गाइस, और हम आ चुके हैं घर। तो थोड़ा सा वहाँ पे प्रॉपर अनबॉक्सिंग नहीं कर पाए थे, तो सोचा कि घर जाके आराम से एक अनबॉक्सिंग करेंगे। तो मैं ले आया था साथ में, तो मैंने सोचा चलो यहीं पे आके अपना आराम से पूरा वो करेंगे। तो हमने जो लिया है वो लिया है रोड का वायरलेस GoPro Go 2 वायरलेस Go 2 रोड का ये जो माइक्रोफोन है ये लिया है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसमें क्या क्या हमें साथ में मिला है। हमारे को एक पाउच आया है, मैंने खोल के रख लिया था, थोड़ा फट गया था वो वहीं पे ही। एक पाउच आया साथ में। दो USB केबल्स हैं इसके साथ, एक TRS केबल है, और दो विंडशील्ड हैं, दो विंडशील्ड्स आई हैं इसके साथ, और साथ में एक रिसीवर और एक ट्रांसमीटर है इसके साथ। तो इसको अभी हम ऑन करते हैं, देखते हैं कि कैसा रहता है इसका। तो ये निकला है, इसमें एक ट्रांसमीटर है, एक रिसीवर है, दो इसके साथ दो विंडशील्ड निकली हैं, एक TRS केबल और दो USB चार्ज करने के लिए। साथ में एक पाउच है जो थोड़ा सा इसको सारा वो देखने के लिए। तो स्टार्ट करते हैं, पहले इसको ऑन कर लेते हैं इसको। बैटरी जो है थोड़ी कम है इसमें, तो कोई बात नहीं। तो गाइज़, हम लोगों ने कर लिया है ट्रांसमीटर और रिसीवर को कनेक्टेड, और आवाज़ आप जैसे देख पा रहे होंगे, काफ़ी अच्छी आवाज़ रिकॉर्ड हो रही है। मैं भी ऑलरेडी टेस्ट कर चुका हूँ इसको, तो बहुत बढ़िया मुझे लगा। बाकी अगर हम लोग इसकी क्वालिटी की बात करें तो रोड बेस्ट है क्वालिटी में, और मेरी तरफ से जो रिव्यू है वो 5 आउट ऑफ 5 है। अगर मैं आपको इसको घुमा के दिखाऊं, क्योंकि GoPro में थोड़ी दिक्कत ये है कि जब हम इसको कैमरे को घुमा देते हैं तो आवाज़ जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, बिल्कुल लो हो जाती है, जिससे आवाज़ जो वीडियो जो है वो बिल्कुल ही पता नहीं लगता, बिल्कुल सुनाई नहीं देती क्या होती है। मैं आपको भी घुमा के दिखाता हूँ। तो
अब हमने घुमा दिया है कैमरे को और मैं कैमरे के पीछे खड़ा हूँ और आप देख सकते होंगे, आप सुन पा रहे होंगे वीडियो कितनी अच्छी आ रही है, क्लैरिटी आ रही है आवाज़ में आ रही है, क्लैरिटी आ रही है। और अब सो गाइस आपने आवाज़ सुन ली होगी और आखिरी का लोगों का सवाल ज़रूर होगा कि ये मैंने कितने का लिया, कहाँ से लिया। तो मैंने ये जो लिया है 21,000 का पड़ा है मुझे ये, और फ्यूचर फॉरवर्ड लाजपत नगर से लिया है। इसका डिटेल मैं सारी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा आपको। बाकी आगे की वीडियोस में आपको ये आवाज़, ये ट्रांसमीटर और रिसीवर यूज़ करते हुए दिखेगा, मिलेगा मेरा। बाकी अगर आपको वीडियो कैसी लगी आप ज़रूर मुझे बताइएगा। अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, अपने फ्रेंड्स से शेयर करें। अगर अभी तक आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब की आईडी आ रही होगी नीचे, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑन करें। और मेरा इंस्टाग्राम आईडी भी आ रही होगी नीचे, savvy.nagpal के नाम से। तब तक के लिए, नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक मिलते हैं आपको जल्दी वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलते हैं आपको। बाय बाय, सी यू, टेक केयर, रब रखा।